फूडीज, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो आज हम लोग बनाने जा रहे हैं कुलचा पिज़्ज़ा। तो कुलचा पिज़्ज़ा बनाने के लिए हमें सबसे पहले कुलचा को तवे पर सेकना होता है, क्योंकि कुलचा बहुत ज़्यादा अनइवन होता है शेप में, तो हम पहले उसे इवन करते हैं गरम करके। उसके बाद हम पिज़्ज़ा सॉस बनाएंगे। पिज़्ज़ा सॉस बनाने के लिए हमें एक कटोरी में केचप लेना है और केचप को ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स के साथ मिक्स करना है। ये हमारी पिज़्ज़ा सॉस रेडी हो जाएगी। फिर हम वेज मेयोनीज लेंगे, गार्लिक फ्लेवर वाली। आप चाहें तो नॉर्मल वाली भी ले सकते हैं। उसके बाद हम उसमें अपनी पसंदीदा वेजिटेबल्स डाल सकते हैं, जो भी आप लोग खाते हो। उसके बाद हम उसमें डाइस्ड चीज़ डाल रहे हैं। उसके बाद हम इसे बेक कर लेंगे। आप चाहें तो इसे तवे पर भी सेक सकते हैं। उसके बाद ऑरिगेनो डालकर एंजॉय। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।